अस्सलामुअलैकुम। तो वेलकम है आप लोगों का एम रात चैनल में। आज दो बहुत अहम अपडेट्स पर बात करने वाले हैं। पहली, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री एक नई राइफ़ल बनाने जा रही है और मोस्ट प्रोबेबली ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ सिक्योरिटी फोर्सेस इनको यूज़ कर सकती हैं। और दूसरा, यूक्रेन ने ईरानियन मेड मोहाजिर 6 ड्रोन को कैप्चर कर लिया है और वो भी बिल्कुल सही सलामत और उसके वेपन्स के साथ। ये बहुत बड़ी खबर है। रशिया यूक्रेन वॉर के हवाले से इस पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड हमारी वीडियोस को शेयर कीजिएगा। रिसेंटली पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और एमएस फेड आर्म्स, जो कि एक यूएस कंपनी है जो मुख्तलिफ स्मॉल आर्म्स बनाती है, राइफल्स वगैरह और दूसरी इस तरह की चीज़ें, इन दोनों कंपनीज़ के दरमियान एक LOU यानी कि लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है। लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग बेसिकली वो टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं जिन पर दो कंपनीज आपस में आकर एक मुआहदा कर लेती हैं और उसके पर फिर अमल दरामद किया जाता है। इस मुआहदे के तहत या इस एग्रीमेंट के तहत पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री AR-15 जो राइफ़ल है या उसका जो एक फेड आर्म्स वर्जन बनाती है FR-15 या AR-15, उसको अपने मुल्क में तैयार करेगी पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री। ना सिर्फ ये बल्कि जॉइंट प्रोडक्शन के लिए एक बाकायदा प्राइम फैसिलिटी भी यहाँ खोली जाएगी पाकिस्तान में, जो कि पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के ही अंडर होगी। और उसके अलावा मुख्तलिफ टेक्निकल सपोर्ट एक दूसरे को प्रोवाइड करेंगी दोनों कंपनीज, स्टाफ को टेक्निकल ट्रेनिंग देना और उस हवाले से मुख्तलिफ फायर आर्म्स वगैरह भी बनाए जाएंगे। जो इस एग्रीमेंट के तहत प्राइमर प्लांट खोला जाएगा वहाँ मुख्तलिफ राउंड्स भी बनाए जाएंगे, जिनमें 19 mm के, 39, 51, 5.54, 45 mm के नेटो राउंड्स को भी यहाँ बनाया जाएगा। AR-15 एक गैस ऑपरेटेड गन है और जितनी भी इस वक्त M4 कार्बाइन देख लें, M16 देख लें, ये राइफ़ल्स AR-15 स्टाइल राइफ़ल्स पर ही बनी हुई हैं। AR-15 स्टाइल राइफ़ल की ही तरह की पाकिस्तान ने भी एक राइफ़ल बनाने की कोशिश की थी जिसे PK-18 का नाम दिया गया था, लेकिन बाद में उस बारे में कोई ख़ास अपडेट निकल कर सामने नहीं आई थी। लेकिन अब ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। इसमें 30 राउंड की मैगज़ीन होगी। ये गन बुलेट को 550 मीटर की रेंज प्रोवाइड करेगी, जो कि सफिशेंट रेंज होती है किसी भी गन के लिए। ये राइफ़ल्स पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री दूसरे मालिक को एक्सपोर्ट भी करेगी। रिसेंटली पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 40 के करीब मालिक को मुख्तलिफ अपने फायर आर्म्स और मुख्तलिफ दूसरे अपने इक्विपमेंट सेल करती है। एक अच्छी इमर्जिंग कंपनी है दुनिया में, इसको मज़ीद तवज्जो की ज़रूरत है ताकि ये मज़ीद रेवेन्यू कमाए। और AR-15 की पाकिस्तान आर्मी के हवाले से ही अगर बात की जाए तो ऑल्दो ये ज़रा टफ़ कंपटीशन होगा, क्योंकि पाकिस्तान इससे पहले G3s को यूज़ कर रहा है, जो कि पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम राइफ़ल्स हैं। और G3 का जो मसला है वो इसका वज़न है। उसके लिए पाकिस्तान ने BW-20 राइफ़ल को निकाला है, जो कि G3 जैसी ही है लेकिन G3 से काफ़ी हल्की है। दूसरी तरफ CW-39 भी इस वक्त एक्शन में है, उसके ट्रायल्स वगैरह चल रहे हैं, जिससे टाइप 56 राइफ़ल्स को रिप्लेस किया जाएगा। तो इस दौरान AR-15 एक अच्छी राइफ़ल हो सकती है। इससे पहले जब पाकिस्तान ने मुख्तलिफ राइफ़ल्स के टेस्ट किए थे, उनमें सिर्फ 2 राइफ़ल्स पास हो सकी थी, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी के टेस्ट काफ़ी मुश्किल होते हैं। एक रशियन AK-103 थी, दूसरी ब्राज़ील की FN स्कार थी। बाकी जितनी भी US और इवन चाइनीज़ राइफ़ल थी वो भी इन टेस्ट को पास करने में नाकाम रही थी। मसला ये नहीं था कि ये राइफ़ल्स कोई ख़राब थी US या चाइना की। असल में पाकिस्तान आर्मी ने मल्टीपल ऐसे टेस्ट किए थे जो नॉर्मली दूसरी फोर्सेस इतने ज़्यादा नहीं करती। दूसरी अपडेट की बात करें तो यूक्रेन ने रिसेंटली एक मोहाजिर 6 अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल को कैप्चर कर लिया है और इसकी तस्वीर भी शेयर की हैं सोशल मीडिया पर। इससे पहले बहुत से लोग जिन्होंने मेरी वीडियो के नीचे भी कमेंट किया था कि ईरान ने सिर्फ शाहिद 136 ड्रोन दिए हैं रशिया को, ना कि मोहाजिर 6। तो मैंने तब भी ये बात कही थी कि मोहाजिर 6 ड्रोन रशिया ने लिए हैं ईरान से। बहरहाल उस वक्त बहुत सी वजूहात की बिना पर मैं कंफर्मेशन नहीं कर सकता था, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको वक्त आने पर ही बताया जाता है। लेकिन अब ये चीज़ वाजे कर दी है यूक्रेन ने। उन्होंने एक मोहाजिर 6 ड्रोन जो कि रशिया ऑपरेट कर रहा था उसे कैप्चर किया है। ना सिर्फ ये बल्कि उसके साथ साथ कायम-1 स्मॉल डायामीटर बॉम्ब्स को भी अपनी तहवील में लिया है, जो कि बहुत बड़ी चीज़ है। इस वक्त ईरानियन ड्रोन्स अपनी परफॉर्मेंस की वजह से वेस्टर्न साइड पर भी अपना एक दबदबा और अपना एक इम्पैक्ट रखते हैं। तो यहाँ काफ़ी चांसेस हैं कि यूक्रेन इन ड्रोन्स को नेटो या अमेरिका की तरफ ट्रांसपोर्ट करेगा या नेटो या अमेरिका को देगा, जिसके बदले में अमेरिका और नेटो इसे मज़ीद असला देंगे। यहाँ बहुत से सोर्सेज हैं। कुछ सोर्सेज कह रहे हैं कि इस मोहाजिर 6 ड्रोन को शूट डाउन किया गया है, लेकिन ये बिल्कुल गलत चीज़ है, क्योंकि शूट डाउन अगर किया होता तो ड्रोन तबाह हो जाता, लेकिन ड्रोन बिल्कुल सही सलामत यहाँ मौजूद है। ना सिर्फ ये बल्कि यहाँ जो मोस्ट प्रोबेबली यूक्रेन ने अपने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के ज़रिए इसे हाईजैक किया है, और यहाँ हमें रशियन इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की बहुत बड़ी कमज़ोरी नज़र आती है कि उनके ड्रोन्स को इस तरह हैक कर लिया गया।
इसके अलावा देखा जाए तो ये शायद दूसरा मोहाजिर 6 ड्रोन है जो यूक्रेन के हाथ लगा है। इससे पहले एक मोहाजिर 6 ड्रोन जो कि ईरान से लिया था रशिया ने, वो समुद्री इलाके में क्रैश हुआ था और उसे भी यूक्रेनियन फोर्सेस ने ही पकड़ा था और ये वाक़या तकरीबन कुछ हफ्ते पहले का है। अगर मोहाजिर 6 ड्रोन की बात की जाए तो ये 100 से 150 किलोग्राम का पेलोड कैरी करता है। इस पर 4 हार्ड पॉइंट्स हैं। इसकी जो ग्राउंड कम्युनिकेशन रेंज है वो 200 से 500 किलोमीटर है, जबकि टोटल फ़्लाइट रेंज वो 2000 किलोमीटर के आसपास है और ये एक हेल यूसीएवी या मेल यूसीएवी के तौर पर गिना जाता है। इसकी जो टोटल सर्विस सीलिंग है यानी कि 18,000 फीट की ऊंचाई तक ये उड़ सकता है और एक बहुत बड़ी फाइंड है रशिया के लिए और ये एक हेलमार्क ऑफ शेम भी है रशिया के लिए कि कितनी बड़ी फोर्सेस होने के बावजूद वो अपने इस तरह के प्राइमरी वेपन्स इतनी आसानी से यूक्रेन के हाथ लग रहे हैं। और यूक्रेन के पास ये बहुत अच्छा चांस होगा कि इन ड्रोन्स को वेस्टर्न साइड पर देकर वो अपने लिए मज़ीद एड या मज़ीद असला ले सकें। तो आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।